नमस्कार दोस्तों, ठंडी का मौसम आ गया। आज मैं फिर आपको एक छोटा सा टिप्स देने के लिए आई हूँ। अगर जिन लोगों को भी सर्दी से बचना है, साइनस से बचना है, और जिन लोगों को सर्दी, खांसी या अस्थमा का प्रॉब्लम है, जिनकी लंग्स की कैपेसिटी काफ़ी वीक है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, उन लोगों के लिए 2-3 मैं इसमें टिप्स बताने वाली हूँ, जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी जो है लंग्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, लंग्स की सफाई हो जाएगी, डिटॉक्स हो जाएगा। तो अभी मैं जो बताने जा रही हूँ इसे आपको करनी है या तो छत पर या खुली हवा में आपको करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट स्टेप 30 टाइम्स यहाँ क्लैप करनी है। 1 2 3 4 5 6 7 8 10 इसे 30। फिर राइट साइड में 30 क्लैप करनी है। उसके बाद आपको 30 टाइम्स इस तरह से करनी है। सांस जोर जोर से लेनी है, छोड़नी है। उसके बाद आपको इस तरह से 30 टाइम्स करनी है। उसके बाद आपको हाथ दोनों खोल करके इस तरह से, उसके बाद दोनों हाथों को खोल करके इसे 20 टाइम्स। फिर डीप ब्रीथ इन, इससे आपकी लंग्स की सफाई हो जाएगी। जो भी कफ है, पॉल्यूशन जमा है, किसी भी तरह से अगर आपका लंग्स जो है वीक हो रहा है तो वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा। ओनली 5 मिनट्स अगर आप समय देते हैं तो आप अपने आप को बिल्कुल स्वस्थ और निरोग रख सकते हैं। थैंक यू।